मॉर्निंग, वेलकम बैक टू आवर न्यू व्लॉग। तो आज देखो बारिश हो रही है बाहर, पूरा ठंडा मौसम हो रखा है। मैं ऐसे घूमने ले जा रहा था लेकिन बाहर देखिए बारिश हो रही है तो देखते हैं। लेकिन सामने सो रखी है मेरी छोटी बहन। देखिए कितना अच्छा मौसम है। बारिश बहुत तेज हो रही है। अब वो कब से रही है बारिश पता नहीं ना। बोले हैं? अरे तो अपन छत में पूरा मारो ना, वाइपर मारो यार, पानी भर गया होगा। मैक्स को ऊपर लेके जाकर देखो क्या करता है। मैक्स क्या हुआ बेटा? परेशान हो रखा अभी। बाहर कहाँ ले जाएंगे बारिश में उसको? सुबह ओ मेरे साथ खेलने ही सोच रहा, बारह मेरे पास आ रहा कि कहाँ ले जाऊँ उसको मैं। ये छत पे लेके जा इसको। हैं तो नीचे कहाँ जाएगा फिर? नीचे हो एक बार ऊपर लेके देख क्या बोलते हैं। कम मैक्स चल छत में, छत में, छत में, छत में चल, छत में चल, छत में चल, मैं छत में। हाँ एक बार छत में देख क्या करता है। बाहर कहाँ जाएगा? नीचे तो बारिश तेज हो रही है। मैक्स चल छत में, छत में। हाँ चलो, गुड बाय। गेट खोले सुबह वहाँ से। अरे मेरे पाँव पूरा पैजामा भीग गए हैं। बहुत तेज बारिश हो रही है आज तो। कुछ कर रहा है मैक्स? कहाँ गया वो? करने दे, वहीं करेगा वो कोने में। एक बार देखे पानी भरा गया वहाँ पे, उधर पीछे नीचे। ले मैक्स आजा, आजा नीचे आजा। इधर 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 कम। सुबह ढक्कन बंद कर दे इसका। पानी भर गया है छत में, पानी भर गया हमारे। इसके नीचे भी पानी भर गया होगा। सुबह पकड़ियो, मैं वहाँ देखता पानी। इधर मैक्स, मैक्स से वहाँ जाएगा उधर। कम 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 आजा, ले बुला उसको, इधर बुला मैक्स। मौसम बड़ा सुहाना हो गया है। बारिश हो रही है खूब ज़बरदस्त। दिल्ली में गर्मी बहुत हो गई थी। ये टावर है हमारे छत पे और ये देखिए इसमें 3-4 मोबाइल का कनेक्शन है। एयरटेल, जियो एंड वोडा आईडी VI, इसको हम पहले वोडाफोन कहते थे। आइडिया में मर्ज हो गया अभी वो। मैक्स आ गया घूम के। मैक्स बेचारा परेशान है, क्या किया जाए।
इसका ऊपर खड़ा है बेटे छाते लेके। मैक्स के छाता ले। मैक्स स्टॉप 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 स्टॉप। ऐसे यहीं पर है, चलो। ये है हमारी मैडम ने गार्डनिंग कर रखी है, अच्छे अच्छे पेड़ लगा रखे हैं। चलिए आपको मैं सब्जियां भी दिखाता हूँ। हमने सब्जियां भी लगा रखी हैं। ये कद्दू तोरई का पेड़ तो शायद ख़राब हो गया है। 2-3 तोरई खाई थी हमने उससे। बाकी ये की सब्ज़ी है, इसको हमारी मैडम कहती है बंगाली पालक। अभी बंगाली पालक खाया है हमने 2-3 बार, अच्छा होता है। जितनी बार तोड़ो उतनी बार नए नए इसके निकल आते हैं। चलिए चले नीचे। ओके सुबी, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।